भाई तुमको पता है धनवा में 2 घंटा से पानी डाल रहे हैं, पता नहीं ये पानी जा कहाँ रहा है। नहीं रे, ऐसा कुछ नहीं है भाई। मेरे ख्याल से धरती बहुत ज़्यादा सूखा पड़ने के कारण सारा पानी चढ़ जा रहा है यार। पता नहीं, बारिश भी नहीं हो रहा है, क्या होगा हम लोगों का। भाई नहीं, बारिश होने का कारण हम लोग ही हो, समझे। क्यों भाई, क्या काम किए हैं हम लोग ऐसा जो बारिश नहीं हो रहा। देख भाई, अगर आजकल ना इतना पेड़ पौधा नहीं काटते ना तो ये दिन ना देखना पड़ता। ये पेड़ पौधा की वजह से ही, हरियाली की वजह से ही बारिश हो रहा है, ठीक है। ज़्यादा से ज़्यादा पेड़ पौधा लगाना होगा। भाई आपने तो सही कहा। तो भाई लोग ज़्यादा से ज़्यादा हम लोग मिलके पेड़ पौधा लगाएंगे और हरियाली बढ़ाएंगे। ओके, डन है ना।